मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले में 16 मासूम बच्चों की मौत हो गई। ये इंसिडेंट अगस्त 2025 में शुरू हुआ जब कुछ बच्चों को जुकाम के लिए कोल्ड्रिफ सिरप दिया गया। ये सिरप तमिलनाडु के श्रेसन फार्मास्यूटिकल्स द्वारा बनाया जाता है। टेस्टिंग में पाया गया कि सिरप में 48% डायथिलीन ग्लाइकॉल है, जो एक इंडस्ट्रियल टॉक्सिन है और किडनी फेलियर का कारण बनता है। ये दवा में होना नहीं चाहिए था। ये इंसिडेंट हमें बताता है कि हमारा ड्रग कंट्रोल डिपार्टमेंट अभी गहरी नींद में है। दवा की क्वालिटी शायद सपने में चेक कर रहा होगा।